अरे भैया क्या हो गया? वैक्यूम थोड़ा जल्दी जाके देखेंगे। भैया क्या हो गया यहाँ पे? क्या हो गया भैया? क्या हो गया? कुछ नहीं भाई, वैक्यूम क्लीनर लाया है अभी हमने ओपन चैलेंज में। क्या बात जो कर रहे अपन पहले 550 पे बेच रहे थे, अच्छा। अभी सिर्फ 240 में बेच रहे हैं। क्या बात कर, सिर्फ 240 रुपए में हाँ, ओपन चैलेंज मिलने वाला। दोस्तों ये देख सकते हैं, इस तरीके से ओपन चैलेंज है। यहाँ पर आपको मिल जाएगा 3-in-1 वैक्यूम क्लीनर है, सिर्फ 240 रुपए के अंदर। 500 रुपए की MRP है। इस तरीके से दोस्तों आप कीबोर्ड साफ कर सकते हैं, खिड़की साफ कर सकते हैं, कार के अंदर का ड्रॉवर वगैरह सारा सब कुछ साफ कर सकते हैं, मात्र 240 रुपए में। फटाफट आओ, फटाफट लूट के लेके जाओ। धन्यवाद।